हेलो फ्रेंड्स, आज हम नई वीडियो और नई प्रॉब्लम के साथ। ये कैनन का LBP3018B प्रिंटर है। इसमें क्या प्रॉब्लम आई है, जब भी हम इसमें कमांड देते हैं तो यहाँ पे एरर देता है। मैं दिखाता हूँ आपको कंप्यूटर में। इसमें एरर आ रहा है, सर्विस एरर, प्रिंटर एरर, ये प्रॉब्लम आ रही है इसमें। तो चलिए फ्रेंड्स, चेक करते हैं इसको, ये कैसे ठीक होगा। आपने फ्रेंड्स इसको खोल लेना है और ये कार्ड वाला पोर्शन खोलना है आपने। ये दो वायर्स निकालनी है। ध्यान से देखिएगा, इस पर थोड़ा सा कार्बन जम गया है दोनों वायर्स में से। हम इसको क्लीन करेंगे, फिर लगा के इसको चेक करते हैं। देखिए फ्रेंड, मैंने इसको क्लीन किया है, दोनों वायर्स को। मैं इसको लगाकर फिर आपको दिखा दूँगा इसको चेक करके। चलिए फ्रेंड्स, इसको ऑन करके हम चेक करते हैं फ्रेंड। निकल चुका है, तो हमारा प्रिंटर रेडी हो गया। यहाँ भी देखिए फ्रेंड्स, रेडी लिखा आ रहा है। मैं एक प्रिंट और लूँगा। हमारा प्रिंट निकल चुका है। Thanks for watching. Please like and share or subscribe my channel. Thank you.